नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे घरेलू उपचार जिनकी मदद से आप सूखी खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें। दोस्तों, खांसी एक ऐसी समस्या है जो हर किसी को कभी भी हो सकती है। मौसम में जरा सा बदलाव हमारे शरीर में सबसे पहले असर करता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती है। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन खांसी पीछा नहीं छोड़ती और ये खांसी बिना कफ के सूखी होती है। लेकिन कुछ घरेलू उपाय द्वारा खांसी को बिल्कुल ठीक किया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ ऐसे ही घरेलू उपचारों को जिनकी मदद से आप सूखी खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। नंबर 1, हल्दी और शहद। आधी चम्मच हल्दी को तवे पर भून लीजिए और 1 चम्मच शहद के साथ इसका सेवन करें। यह एक बहुत ही गुणकारी नुस्खा है जिससे हर तरह की खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 2, अदरक। अदरक को पानी में अच्छी तरह से उबाल लें, फिर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर इसका सेवन करें। नंबर 3, त्रिफला। यह एक बहुत ही गुणकारी औषधि है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। नंबर 4, सौंठ। खांसी आने पर सौंठ को दूध में उबाल लीजिए। रात को सोते वक्त इस दूध को पिए। इस उपाय से खांसी कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। नंबर 5, शहद, मुनक्का और किशमिश। इन सब चीज़ों को दूध में उबालकर पीने से खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। नंबर 6, तुलसी के पत्ते और अदरक। तुलसी के पत्ते और अदरक की चाय बनाकर पीने से भी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। नंबर 7, लहसुन। 1 कप पानी में 2 से 3 लहसुन की कलियां और अजवाइन की पत्तियां डालें और अच्छे से पका लें। फिर ठंडा होने पर इसका सेवन शहद के साथ करें। नंबर 8, नींबू। 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिक्स करें। फिर इसका सेवन दिन में कई बार करें। इससे खांसी में जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 9, नमक। 1 गिलास गर्म पानी में नमक मिलाकर उसके गरारे करने से खांसी से जल्दी आराम मिलता है। इसका सेवन दिन में कई बार करें। नंबर 10, हर्बल चाय। तुलसी, अदरक, काली मिर्च की हर्बल चाय बनाकर पीने से खांसी में जल्दी आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपचार जिनकी मदद से आप सूखी खांसी या अन्य किसी भी तरह की खांसी का इलाज कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये अच्छी लगती है तो प्लीज़ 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 इसे लाइक व शेयर ज़रूर करें, जिससे और लोग भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।